बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर बहरिया टाउन कराची से मैं हूं राना शहबाज अहमद। इस वक्त हम मौजूद हैं प्रीसेंट 19 बहरिया अपार्टमेंट्स में और दिन के 12 बज चुके हैं। 12 जुलाई है आज और मंडे का दिन है। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा बारिश का। बारिश आज खुलकर बरसी है बहरिया टाउन कराची में। काफ़ी अरसे के बाद जो है वो इतनी खूबसूरत और इतनी तेज़ बारिश जो है वो हमको देखने को मिली है। तो आज हम एक छोटा सा स्ट्रीट टूर देंगे बहरिया अपार्टमेंट्स का। ये बारिश में बहरिया अपार्टमेंट्स किस तरह यहाँ पर लोग जो हैं वो एंजॉय करते हैं और ड्रेनिंग सिस्टम जो है इसका रोड के ऊपर आप देख सकते हैं कि कहीं पर भी पानी आपको नज़र नहीं आएगा। बहरिया टाउन कराची के अगर ड्रेन सिस्टम की बात करें तो ये बड़ा ही जो है वो अच्छा बनाया गया है। बड़ा ही शानदार किस्म का रोड्स के बिल्कुल साथ फुटपाथ के साथ जो है वो छोटे छोटे मेन होल्स दिए गए हैं और पूरे रोड की जो स्लोप है वो दोनों साइडों पर दी गई है और दोनों साइड पर ये मेन होल्स हैं। बारिश का पानी जितना भी जमा होता है वो सारे का सारा जो है वो उनसे होता हुआ छोटे छोटे नालों के अंदर और छोटे नालों से होता हुआ बरसाती नालों से होता हुआ जो है ये बहरिया टाउन में मौजूद छोटे छोटे डैम हैं उनमें चला जाता है और डैम में जो है वो पानी काफ़ी दिनों तक ये स्टोर रहता है। वहाँ से ये घास दरख्तों को और पौधों को जो है वो पानी दिया जाता है। तो जी नाजरीन, इस वक्त हम रोड 1 प्रीसेंट 19 पर ट्रैवल कर रहे हैं और मेरे लेफ़्ट साइड पर और राइट साइड पर दोनों साइडों पर अपार्टमेंट्स हैं। गाड़ियों की तादाद आप देख रहे हैं कि लोग जो है वो अपनी फैमिलीज़ के साथ यहाँ पर निकले हैं। बहरिया टाउन के मुलाजमीन जो हैं वो बरसातियाँ पहनकर यहाँ पर साथ साथ जो है वो अपने काम करते हुए कहीं पर कोई पानी खड़ा हो जाए तो कहीं कोई कचरा जमा हो जाए उसको निकालते हुए। तो बाकी सोसाइटीज़ में आपने देखा होगा कि जब भी बारिश होती है तो रोड्स के ऊपर बहुत ही गंदा, मैं कराची की बात करता जाऊँ तो पूरा कराची जो है वो पानी में डूब जाता है। लोगों का घरों से निकलना मुश्किल हो जाता है और लोग जो हैं वो अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी की जो चीज़ें हैं वो भी जो है वो मार्केट या बाज़ार से नहीं ला सकते, निकल नहीं सकते और गाड़ियाँ जो है वो बंद हो जाती हैं। पानी जो है वो 3-3 4-4 फुट जो है वो रोड के ऊपर खड़ा हो जाता है। इसके बरक्स जो बहरिया टाउन कराची में है आप देख सकते हैं कि रोड बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो चुके हैं। बारिश की वजह से दरख्त जो हैं वो और लश ग्रीन हो चुके हैं, घास जो हैं वो और ज़्यादा लश ग्रीन हो गए हैं। ये सारी जो वजह है ये सिर्फ यही है कि बारिश की वजह से हर चीज़ जो है वो निखर गई है। लोगों के मूड जो हैं वो भी खुशगवार हो गए हैं। जैसे कराची का मौसम खुशगवार हुआ है वैसे ही कराची में बहरिया टाउन के जो लोग हैं उनके मूड्स भी खुशगवार हो गए हैं। वो अपनी फैमिली के साथ बच्चों को लेकर जो है वो पार्क की तरफ रुख कर रहे हैं, बाहर बारिश को एंजॉय कर रहे हैं। और दिखाने का मकसद ये है कि बारिश में किसी किस्म का बहरिया टाउन कराची में कोई मसला दरपेश नहीं आता। यहाँ पर दूसरे सोसाइटीज़ में या कराची शहर में थोड़ी सी बारिश हो बिजली चली जाती है, यहाँ पर ये भी सिस्टम नहीं है। इनकी इलेक्ट्रिसिटी अपनी है और उसके बाद बैकअप पर जनरेटर यहाँ पर मौजूद हैं। जैसे ही लाइट्स ऑफ होती हैं तो जनरेटर से जो है वो बिजली जितने भी रेजिडेंशियल यहाँ पर इकबाल विलाज कह लें आप, कायद विलाज हैं, अपार्टमेंट्स हैं, हर तरफ जो है वो बिजली फराहम कर दी जाती है। तो बच्चे जो हैं वो भी बारिशों में खूब इंजॉय करते हैं, खेलते हैं। यहाँ पर जो है बहुत ही खूबसूरत नज़ारा हो जाता है। तो अभी हम लेकर चलेंगे आपको। ये बहरिया अपार्टमेंट्स हैं, आप देख सकते हैं कि मेरे लेफ़्ट साइड पर जो हैं वो टावर 17 और राइट साइड पर टावर 18 है और सामने जो है वो पार्क दिया गया है बच्चों का और पार्क में जो है वो बच्चे आ गए हैं सुबह सुबह। बारिश को भी इंजॉय कर रहे हैं और मौसम को भी इंजॉय कर रहे हैं और झूले वगैरह ले रहे हैं। तो फैमिलीज़ जो हैं वो बड़े अच्छे अंदाज से जो है वो इस मौसम को इंजॉय करती हैं। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि हम बारिश की इस खूबसूरती में आपको बहरिया टाउन में जो यहाँ पर रेजिडेंशियल अपार्टमेंट्स हैं या विलाज हैं उनका रुख, उनकी वीडियोज़ आपको दिखाई जाएं ताकि आपको दिखाया जाए कि बारिश में जो है वो किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नहीं होती और लोग जो हैं और ज़्यादा खिल उठते हैं। बारिशों की वजह से मौसम बहुत ज़्यादा खुशगवार हो चुका है। तो इस तरह की मज़ीद इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स के चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।